जिस कड़ाके की सर्दी में शहरों की रफ्तार रुक जाती है, लोग दुबक जाते हैं, उससे कहीं ज्यादा सर्दी में देश के रण बांकुरे दुश्मन से लड़ते हैं। हम आपको औली से कुछ ऐसी रिपोर्ट दिखाएंगे जो हमारे हिमवीरों की जिंदगी की झलक आपको दिखाएंगे। -20 से -40 के पारे में आईटीबीपी की ये लड़ाके देश की हिफाजत करते हैं। जंग लड़ 19,000 फुट तक की ऊंचाई वाली बर्फीली पहाड़ियों के बीच तैनात होते हैं और दुश्मन की हर हरकत पर नजर रखते हैं। इन जवानों को ऐसी ट्रेनिंग दी जाती है कि ये कई बार ऊंची पहाड़ियों पर फंसे सैलानियों को बचाने का काम भी सटीक तरीके से अंजाम देते हैं। इन कमांडो की तैनाती सिर्फ पहाड़ी राज्यों में होती है, मसलन उत्तराखंड, लद्दाख, अरुणाचल, हिमाचल प्रदेश। मौसम कई बार इतना खतरनाक हो जाता है कि सांस लेना भी दुभर हो जाता है, क्योंकि ऑक्सीजन की कमी हो जाती है। लेकिन इसके बीच भी इन कमांडो के हौसले पर रत्ती भर फर्क नहीं पड़ता। साफ